गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं जायमोक्स सीवी सस्पेंशन के बारे में, जो कि आपको 30 ml में देखने को मिल जाती है। गाइस बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो इसके अंदर आपको अमोक्सिसिलिन पोटेशियम कैल्विनेट में ओरल सस्पेंशन के रूप में देखने को मिल जाता है। और बात करते हैं इसके यूजेस की, तो इसका हम बहुत ज़्यादा यूज बच्चों में करते हैं, जैसे कि निमोनिया वगैरह या फेफड़ों में इन्फेक्शन वगैरह हो जाता है या खांसी वगैरह हो जाती है, नज़ला जुकाम, तो इसमें हम इसका ही उपयोग करते हैं। और गाइस ये एक एंटीबायोटिक दवा होती है। और बात करते हैं इसके प्राइस की, तो यहाँ आपको 60 रुपीज़ में किसी भी मेडिकल शॉप से आसानी से देखने को मिल जाती है।